अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैर खैरियत से होंगे। मोहम्मद यूसुफ बात करूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म और डेरा गादी खां से। आज अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दोस्त एक बहुत ही बड़ी मैंने अपने दोस्तों को लाट दिखा दी है। बहुत ही ज़बरदस्त और अच्छी लाट मैं अपने दोस्तों को बहुत ही स्पेशल लाट मैं आपको दिखा रहा हूँ। बहुत दोस्तों की रिक्वेस्ट है यूसुफ भाई कोई हमें बड़े और बकरियों की लाट दिखाएँ 2022 की कुर्बानी के लिए बकरे। आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने दोस्तों की फरमाइश पूरी कर दी है। आज मैं आपको बकरे जो दिखा रहा हूँ बहुत ही ज़बरदस्त और अच्छी क्वालिटी वाले बकरे मैं आपको दिखा रहा हूँ। और टोटल बकरे की लाट मैं आपको बताता हूँ। ये जितनी बकरियाँ पूरी तादाद भी मैं आपको बताऊँगा, इनका रेट के हवाले से भी बात करूँगा। हर बकरा इसमें एक से बढ़कर एक है, बहुत ही ज़बरदस्त है। अगर आप 2022 की कुर्बानी का सीज़न लगाना चाहते हैं आए हमारे बिस्मिल्लाह गोट फार्म का विजिट करें। इंशाल्लाह मैं आपको इंतहाई और मुनासिब और अच्छे रेट पे आपको दूंगा। बकरा इसमें एक से बढ़कर एक है, बहुत ही ज़बरदस्त और अच्छा बकरा है। अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आप सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटे के नीचे आपको प्रेस करें ताकि मददगार भी जमा अपने दोस्तों को दिलचस्पी से दिखाता रहूँ मेरे दोस्त। और टोटल बकरे की जो लाट आ रही है ना, तादाद जो है ना, ये है 60 बकरा। 60 बकरे की लाट अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको इंतहाई और मुनासिब और अच्छे रेट पे आपको देने वाला हूँ। बहुत बड़े बड़े देखिए मेरे दोस्त हैवी बकरे हैं माशाल्लाह, बड़े बड़े बकरियों की लाट मैं आपको दोस्तों को देने वाला हूँ इंतहाई और मुनासिब। लोकेशन मेरी डेरा गादी खान है, जामपुर रोड पुलशोरा, बिस्मिल्लाह गोट फार्म। इसमें बकरे जो आ रहे हैं राजमपुरी हैं, अबलक में हैं, बीतल है, नागरा है, शेरा प्रिंट है, पांडा, मक्खी चीन है। इसमें देखे मेरे दोस्त 5-6 नस्लें आ रही हैं बकरा। इसमें एक से बढ़कर एक है और इनकी उम्र जो ना 8 महीने, 9 महीने, 10 महीने और ऐसे इनकी उम्र है, एज है माशाल्लाह। बहुत ही बड़े बकरे, हैवी बकरे माशाल्लाह, एक से बढ़कर एक। रेट के हवाले से भी बात करूंगा। रेट जो होगा इनका इंतहाई और मुनासिब होगा। अगर पूरी लाट आप लेना चाहें इंतहाई बिल्कुल मुनासिब होगा। रेट मैं लाजमी बताऊंगा, इस वीडियो में रेट भी लाजमी बताऊंगा इंशाल्लाह। रेट जो होगा बहुत ही कम और इंतहाई और मुनासिब और अच्छा रेट होगा अगर पूरी लाट आप उठाएँ। देखिए मेरे दोस्त, और अकेला बकरा इस जो मैं रेट आपको देने वाला हूँ ऐसा बकरा कोई भी नहीं देगा। अगर आप पूरी लाट आप लेंगे उनका रेट एक होगा, अगर कुछ अलग लें उनका रेट अलग होगा, एक नहीं होगा। सब के सब मुंह से खीरे बकरे हैं, अच्छी क्वालिटी, हाइट और लेंथ और ग्रोथ करने वाले बकरे। तमाम बकरे माशाल्लाह अच्छे हैं, तारीफ़ करने कोई ज़रूरत नहीं है, अपनी मिसाल आप खुद ही है। अगर आप बकरियां भी लेना चाहते हैं इसी तरह की फार्मिंग के लिए, बकरी भी हमारे पास हैं, पट्टे, टेडी बकरियां, तमाम क्वालिटी के हमारे पास जानवर मौजूद हैं। किसी भी तरह के आप जानवर लेना चाहें विज़िट करें, आए हमारे डेरा गादी खां में बिस्मिल्लाह गोट फार्म का विज़िट करें। देखिए मेरे दोस्त, और आप अगर मंडी से ख़रीदना चाहते हैं मेरे दोस्त, इतना बड़ी लाट किसके पास होगी जो हम आपको जानवर देंगे ना मेरे दोस्त। और इतना बड़ी लाट मैं आपको दे रहा हूँ, इंतहाई मुनासिब दे रहा हूँ। हर बकरा मैं आपको ज़िम्मेवारी का दे रहा हूँ। मंडी से आपको कहीं भी नहीं मिलेंगे, ऐसी लाट आपको कहीं से भी नहीं मिलेगी। और बकरे अगर मंडी से भी लेते हैं, फ़र्ज करें आप लेते हैं, अगर किसी को मोशन वाला बकरा होता है या कोई ऐप नुक्स वाला निकल आता है, अगर 50 बकरा लेते हैं, अगर 4 तो 5 ऐप नुक्स वाले निकलें तो आपको क्या फ़ायदा होगा, कुछ नहीं बचेगा ना। इसी वजह से मेरे दोस्त आए हमारे बिस्मिल्लाह गोट फार्म पे और अच्छे बकरे लें और इंतहाई मुनासिब और ख़ूबसूरत और बेहतरीन बकरे और इंतहाई मुनासिब है। इनका रेट भी बताऊँगा, रेट मेरा बहुत ही कम होगा, अच्छा रेट होगा। अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आप सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटे के जगह प्रेस करें ताकि मददगार वीडियो मैं अपने दोस्तों को दिलचस्पी से दिखाता रहूँ मेरे दोस्त। अगर आप इसमें 10 लें, 20 लें, 50 लें, जब पूरी लाट आप फ़र्ज करें आप उठाते हैं, आपको अगर लाट उठाए एक रेट मिलेगा, अगर कुछ अलग लें उनका रेट अलग होगा, एक नहीं होगा। देखिए मेरे दोस्त, क्वालिटी हर तरह की इसमें शामिल है। मैं इस तरह चला बहुत ही ज़बरदस्त और अच्छी क्वालिटी वाले हाइट और ग्रोथ करने वाले बकरे। फ़र्ज़ करें अगर आप यही कुर्बानी पे सेल करना, यही बकरा आप कम से कम जिसको खुराक कम से कम भी आप देना 60,000 का उनको सेल करेंगे। इसमें क्वालिटी वाले बकरे हैं, बहुत ही ज़बरदस्त और हैवी बकरे हैं और ग्रोथ करने वाले बकरे। अगर दिलचस्पी रखते हैं, शौक़ रखते हैं, आप 2022 की कुर्बानी का दिलचस्पी रखते हैं, आप हमसे रब्ता करें, आएँ हमारे बिस्मिल्लाह गोट फार्म का विज़िट करें। इंशाल्लाह आपको इंतहाई मुनासिब अच्छे बकरे में तरह तरह के हमारे पास बकरे, बकरियाँ, मुंदरे, छतरे, हर तरह के अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास जानवर होते हैं। और हर बकरा इसमें एक से बढ़कर एक तारीफ़ करने की ज़रूरत नहीं है, अपनी मिसाल आप खुद ही हैं। चीज़ आपके सामने है,
अगर पूरी लाट आप चाहें पूरी लाट भी आपको मिलेगा। अगर इसमें कम कोई चाहें कुछ अलग लेना चाहें उनका रेट अलग होगा, एक नहीं होगा, क्योंकि पूरी लाट आप लेंगे तो उनका रेट एक होगा, अलग नहीं होगा। अगर कुछ इसमें मुख्तलिफ लेंगे उनका रेट मुख्तलिफ होगा, एक नहीं होगा। इंतहाई और मुनासिब अच्छा रेट होगा मेरे दोस्त। जो रेट हम आपको देने वाला है इंशाल्लाह आपको पसंद आएगा। रेट सुन के हमारे फ़ौरन आप लाट उठा लेंगे। टोटल बकरियों की लाट जो है ना ये है 60 बकरियों की लाट। 60 बकरा इंशाल्लाह अच्छा बकरा है, खूबसूरत, इंतहाई मुनासिब अच्छे रेट पे आपको देने वाला। बीतल है, नागरा है, शेरा प्रिंट है, मक्खी चीनी है और 5-6 इसमें ब्लॉक में आ रहा है, राजनपुरी में आ रहा है, 5-6 अल्हम्दुलिल्लाह नस्लें आ रही हैं। आज जो रेट मैं आपको देने वाला आज तक किसी को भी नहीं दिया रेट। आज ऐसा जो रेट देखिए, मोटे ताज़े हाइट और लेंथ ग्रोथ करने वाले बकरे मुँह से भी खीरे हैं माशाल्लाह, अच्छे बकरे हैं। और इनका रेट मैं आपको बताता हूँ। रेट जो होगा मेरे दोस्त बहुत ही कम होगा, अच्छा रेट होगा। और इनका रेट मैं आपको फाइनल बताता हूँ, फाइनल बात करता हूँ। मेरे इनका रेट जो होगा वो सिर्फ होगा 21,000 के हिसाब से मैं आपको पूरी लाट आपको दूंगा। अगर अलग ले उनका रेट अलग होगा। अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म सब्सक्राइब नहीं किया हुआ आप सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटे को प्रेस करें ताकि मददगार भी जो मैं अपने दोस्तों को दिलचस्पी से दिखाता रहूँ।